नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, कफ और खांसी को जड़ से मिटाता है घर में बनाइए चमत्कारी काढ़ा। दोस्तों, मेरे इस चैनल से जुड़ने के लिए व नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, मानसून में मौसम काफी बदल जाता है। लगातार होने वाली बारिश के चलते मौसम में नमी और सीजन होना स्वाभाविक है, जिसका असर सीधा हमारी सेहत पर पड़ता है। ऐसे मौसम में खांसी होना, गले में कफ जमना और गले में दर्द होना बहुत ही आम बात है। आज मैं आपको अदरक के बारे में बताऊंगी। यानी अदरक का इस्तेमाल हम एक मसाले के रूप में करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अदरक उससे भी ज्यादा गुणकारी होती है। यह रोगों से लड़ने में भी बहुत ही मददगार होता है। यह पेट की हर समस्या को दूर करने के साथ साथ कफ से लड़ने में भी बहुत ही मदद करता है। आइए जानते हैं अदरक कफ को दूर करने में कैसे मदद करता है। दोस्तों, आइए मैं आपको बताऊंगी सर्दी और खांसी को दूर करने के लिए काढ़ा कैसे बनाएं। नंबर 1 है अदरक का काढ़ा। यूं तो कफ से निपटना बहुत ही मुश्किल होता है और ऐसा लगता है कि यह कभी खत्म नहीं होगा, लेकिन आप कफ की समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए प्राकृतिक उपाय की खोज कर रहे हैं तो अदरक और नमक कफ को दूर करने में किसी भी वरदान से कम नहीं। अदरक सांस नली में संकुचन में आने वाली बाधा को कम करता है, जिससे आपको खांसी से होने वाले कफ को दूर करने में मदद मिलती है। साथ ही अदरक में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट तत्व गले और सांस नली में जमा टॉक्सिन को साफ करके कफ को बाहर निकालने में मदद करते हैं। नंबर 2, उबली हुई अजवाइन का काढ़ा। अजवाइन की तासीर गर्म होती है। इसे खाने से सर्दी जुकाम जैसी बीमारियां नहीं होती। अजवाइन का काढ़ा बनाने के लिए 1 गिलास पानी उबलने के लिए रख दें। जब इसमें उबाल आने लगे तो थोड़ा सा गुड़ डाल दें और 1 चम्मच अजवाइन डाल दें। अब इसे इतना पकाएं कि काढ़ा लगभग आधा गिलास बचे। इस काढ़े को छानकर हल्का गुनगुना करके पिएं। यह काढ़ा खांसी को 1 दिन में ठीक करेगा और इससे आपको पेट की समस्याओं से भी काफी राहत मिलेगी। तुलसी के पत्तों का काढ़ा। तुलसी के पत्ते, 5 काली मिर्च, 5 नग काला मुनक्का, 5 ग्राम चोकर, 6 ग्राम मुलेठी, 3 ग्राम बनफसा के फूल लेकर 200 ग्राम पानी में उबाल लें। जब पानी आधा हो जाए तो उसे ठंडा करके छान लें। फिर गर्म करें और बतासे डालकर रात को सोते समय गरम पी लें। इस खुराक को 3-4 दिन तक लेने से खांसी ठीक हो जाएगी। नंबर 4, शहद, किशमिश और मुनक्के को मिलाकर खाने से खांसी ठीक हो जाती है। त्रिफला में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर पीने से खांसी में फायदा होता है। तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय पीने से भी खांसी समाप्त हो जाती है। हींग, त्रिफला, मुलेठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर चाटने से खांसी के रोग में राहत मिलती है। दोस्तों, कफ और खांसी होने पर यह काढ़ा बनाकर पिए, इससे आपको आराम मिलेगा। दोस्तों, मैं आप तक नई वीडियो पहुंचाती रहूं, इसके लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।